दुनिया पूरा चेंज हो जाए खाली गाड़ी में बैक कोने बेला दुनिया हो जैसे मान बेसी शौक है तारा तारा ऐसे टर्निंग दे नहीं पाए तो बिया हुई ना रुकी है नहीं भावना हो जाए आगे आगे जाए तो आगे से पीछे जाए ना पीछे से आगे जाए ना जानी ना कि वहाँ हिसाब से मान जाने वो पीछे से बोले आजिकल दुनिया लोगों ये तो एकदम मिली है दुनिया चेंज हुई जा ना ये सिम्पल करने दिखा बस अभी ड्राइवर भी ऐसे थे ड्राइवर ना था नई भीतर ड्राइवर आसे भी नहीं स्टारिंग दी ना चला कैमरा पर सापान दिखा ना बेले भी भी नेवर्स पाई कैमरा ना दिखा इना देखी आसे सी इमान जल्दी बैक को पलाओ पारा तो सभी ओ माय गॉड सरप्राइज एकदम सरप्राइज कल राति सपना बिया हुआ तो किले सपना बिया इमान बिया पाई था भावना कर देखियो कारण पाला सब मानु शौक ये गाड़ी के वो नाहे शौक खाए ये तो मेजिक शो जा निचना मुवी एक निचना माला टीम मेम्बर्स के पूरा चुपचाप हो जाए सी बैक को जाए भाई मान सीधा सीधी जाए तो ओ माय गॉड शॉकिंग मैन शॉकिंग सी आया बाय बाय नाइस वन सरप्राइज नदी थकी बो यस गाइस अपनी खन भी सी एन्जॉय करना थकी होगा शौक खाएना फर्स्ट पार्ट ये वीडियो साइना इन्हें थकी होगा होप कर आसे दे किले बोले महान भी टर्निंग पार हुआ साथ साथ इन्हें पाइसे फेस ही महान साइड ये दिखाई ना तो बैक करना जानिसना एकदम स्पीड पर जाते दे महान गाड़ी भर एने शौक खाई ना वो ये सरप्राइज एक वीडियो लोगों तारा दारी वीडियो लेना इन्हें अहा चले बट इतना महान लास्ट पार्टी दिखा निचना बेसि शौक खिलाई दिसे कि ये शो एक दिखा लगा आसे निकी नतुन चीज एक ट्राई करा आसे निकी हाईवे हुआ इन्हें भावना करिसिले केতিয়া पार करले पार करिना महान जाइसे ये टाइम जानिसे कि बिरावले नापारा हस्पिटल लुई जा थाकिसे ताइला छाती पखिना ना ये टाइम महान शौक खाइसे कि मिनी एक लर्न कर कि महान वन साइड एक ताई लगा एक्शन देखिना और फ्रेंड्स खान हबी एक साइड देखिना ये जज करना नई फेस चाइना पूरा डिटेल्स ना जाना पड़े ये जज कर महान ये शॉकिंग मोमेंट लग पाओ गना ये मोर कारण महान बनाई दिव गना व्यूअर्स खान तो जनाई दी।